अरे भाई कम से कम अभी तो बाहर निकलो, यहाँ पुलिस भी नहीं है। बाहर निकलो, बैठ के बात करते हैं। सही बात, अभी आते हैं। हेलो। अरे यार, ऐसा रिंगटोन कौन रखता है? कोबरा भाई, तुमसे एक काम करवाना है, उसके लिए तुमको 75 करोड़ मिलेगा। 75 करोड़ नहीं चाहिए, 50 करोड़ चाहिए।